एक दिन स्कूल के मैदान में एक बिल्ली को एक चमकदार सीटी मिली। उसने सोचा, चलो जरा बजाकर देखती हूँ। जैसे ही बिल्ली ने सीटी बजाई, पी, पूरा मैदान जाग गया। कुत्ता उठा और बोला, कौन प्रैक्टिस करा रहा है? गाय बोली, मेरी दूध की छुट्टी का टाइम हो गया क्या? क्या? मैंने तो अभी अलार्म भी नहीं लगाया था। सबके जागने का जिम्मेदार मिला बिल्ली। जानवर बोले, अब से तुम ही हमारी मॉर्निंग अलार्म ऑफिसर हो। बिल्ली ने धीरे से कहा, अरे यार, मैं तो बस म्यूजिक ट्राई कर रही थी। सब्सक्राइब, लाइक, शेयर।